आशीर्वाद। क्या हुआ विराट? जनरल नॉलेज टाइम। A45S AMG में कितने ड्राइविंग मोड्स आते हैं? 6 आते हैं। स्लिपरी, इंडिविजुअल, कंफर्ट, स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स प्लस और रेस। अच्छा, एक और ड्राइव मोड आता है, पक्का नहीं पता तुम्हें वो कौन सा है? 6 ही आते हैं। नहीं, वो ड्राइव मोड हिडन है, तो मैं तुम्हें बताऊंगा उसे कैसे एक्टिवेट करना है। करें एक्टिवेट? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। देखो सिंपल है, AMG डायनामिक्स में जाओ और उसको मास्टर में डालो, ड्राइव ट्रेन को मैनुअल में डालो, ESC कंप्लीटली ऑफ करो और गाड़ी होनी चाहिए आपकी रेस मोड में, और दोनों पैडल शिफ्टर्स को पुल करो पीछे। ओ ये क्या आ गया? ड्रिफ्ट मोड, सारी पावर अब जाएगी पीछे के टायर्स को और ये गाड़ी एक ड्रिफ्ट मॉन्स्टर बन जाएगी। पता था तुम्हें इसके बारे में? इसके लिए बोलता हूँ फॉलो कीजिए मोटर ऑक्टेन को ऐसे और वीडियोस के लिए।